फ्रेंड्स, अगर आपके उठने में बैठने में जोड़ों में से कट कट की यानी क्रैकिंग साउंड की आवाज अगर आती है तो यहां मैं उसको दूर करने के 7 तरीके बता रहा हूं, ध्यान से सुनें। सबसे पहला, आप चना डेली खाना शुरू कर दें। चने में कैल्शियम होता है और इस साउंड में बहुत आराम करेगा। इसके अलावा हल्दी वाला दूध, इसमें भी कैल्शियम होता है, इसको भी डेली पीना शुरू कर दें। इसके अलावा बादाम में प्रोटीन, कैल्शियम और पोटेशियम होता है और इस साउंड को दूर करने में बहुत बड़ी हेल्प करता है। इसके अलावा अखरोट खाना भी बहुत अच्छा होता है क्योंकि अखरोट में ओमेगा 3 फैटी एसिड होता है। इसके अलावा मेथी, रात को मेथी को भिगो दीजिए और सुबह को उठ करके मेथी को पानी को पी लें और मेथी को भी खा लें। इसके अलावा नींद 7 से 8 घंटे जरूर लें और सनलाइट में जरूर बैठें।